बच्चों, आज की इस क्लास में हम लोग माइक्रोवेव स्पेक्ट्रोस्कोपी, जो कि फिजिकल केमिस्ट्री बीएससी पार्ट थर्ड में पढ़ा जाता है, का इंट्रोडक्टरी पार्ट स्टडी करेंगे। बच्चों, किसी सैंपल के क्वालिटेटिव तथा क्वांटिटेटिव एनालिसिस के लिए हम लोग स्पेक्ट्रोस्कोपिक टेक्निक्स यूज करते हैं, जहां इलेक्ट्रोमैग्नेटिक रेडिएशन की हेल्प से गिवन सैंपल की स्टडी की जाती है। बच्चों, माइक्रो स्पेक्ट्रोस्कोपी में जो सैंपल या जिन कंपाउंड्स की स्टडी पॉसिबल है, वो डायटोमिक मॉलिक्यूल्स, जिनकी नेचर पोलर लाइक HCl को यूज में लिया जाता है। बच्चों, किसी डायटोमिक मॉलिक्यूल में दो एटम्स के बीच का बॉन्ड लाइक ए स्प्रिंग माना जाता है। दैट मीन्स दोनों एटम्स के न्यूक्लियस की बीच का जो डिस्टेंस है वो कम ज़्यादा होना पॉसिबल है। सैंपल किसी गिवन कंटेनर में रखा होता है। माइक्रोवेव रेडिएशन इरेडिएट करने पर सैंपल मॉलिक्यूल्स रोटेशनल मोशन प्रोसीड करते हैं। यहाँ डायटोमिक मॉलिक्यूल लाइक AB जब रोटेशनल मोशन करेगा तब इस एक्सिस के परपेंडिकुलर रोटेशनल मोशन प्रोसीड होने पर ही माइक्रोवेव स्पेक्ट्रा जनरेट होगा। यदि
एक्सिस ऑफ रोटेशन दोनों एटम्स के न्यूक्लियस के बीच से गुजरे, उस कंडीशन में रोटेशनल स्पेक्ट्रा जनरेट नहीं होता। बच्चों, ये तो रही मॉलिक्यूल के रोटेशन की बात कि वो कौन सा एक्सिस होगा जिसके अलोंग रोटेशनल मोशन होने पर माइक्रो स्पेक्ट्रा जनरेट होगा। बच्चों, यहाँ AB एक डायएटॉमिक मॉलिक्यूल है। ये मॉलिक्यूल जब रोटेशनल मोशन प्रोसीड करता है तब इस डायएटॉमिक मॉलिक्यूल की पोलैरिटी चेंज होती है। बच्चों, माइक्रो स्पेक्ट्रोस्कोपी की एसेंशियल कंडीशन ये है कि रोटेशनल मोशन होने पर सैंपल मॉलिक्यूल्स की पोलैरिटी चेंज होनी चाहिए। बच्चों, माइक्रो स्पेक्ट्रोस्कोपी में डायएटॉमिक मॉलिक्यूल्स को रिजिड तथा नॉन रिजिड रोटेटर कहा जाता है। नॉन रिजिड रोटेटर अदृढ़ घूर्णक तब कहा जाता है जब इंटर न्यूक्लियर डिस्टेंस चेंज हो सके। डायएटॉमिक मॉलिक्यूल में इंटर न्यूक्लियर डिस्टेंस का चेंज डायएटॉमिक मॉलिक्यूल को नॉन रिजिड रोटेटर बनाता है। बच्चों, यदि डायएटॉमिक मॉलिक्यूल में इंटर न्यूक्लियर डिस्टेंस चेंज नहीं हो, उस स्थिति में डायएटॉमिक मॉलिक्यूल को रिजिड रोटेटर कहा जाता है। रिजिड तथा नॉन रिजिड रोटेटर रोटेशनल मोशन करके एक रोटेशनल एनर्जी लेवल से दूसरे रोटेशनल एनर्जी लेवल में माइग्रेट होते हैं।
इस माइग्रेशन के कारण रोटेशनल स्पेक्ट्रा क्रिएट होता है। यदि लोअर एनर्जी लेवल से हायर एनर्जी लेवल पर मॉलिक्यूल माइग्रेट करे तो एब्जॉर्प्शन स्पेक्ट्रम, जबकि अपर लेवल से लोअर लेवल में ट्रांसमिट होने पर एमिशन स्पेक्ट्रम जनरेट होते हैं। इस प्रकार डायएटॉमिक मॉलिक्यूल के एक रोटेशनल एनर्जी लेवल से दूसरे रोटेशनल एनर्जी लेवल में जाने पर माइक्रोवेव स्पेक्ट्रा जनरेट होता है। बच्चों, स्पेक्ट्रा एमिशन तथा एब्जॉर्प्शन दोनों प्रकार का होता है, बट माइक्रोवेव स्पेक्ट्रोस्कोपी में केवल एब्जॉर्प्शन स्पेक्ट्रा की ही स्टडी की जाती है, एमिशन स्पेक्ट्रा की स्टडी नहीं की जाती। बच्चों, आज के वीडियो में इतना ही। अगली क्लास में हम रोटेशनल एनर्जी लेवल्स, उन लेवल्स की एनर्जी तथा एनर्जी की वैल्यू कैलकुलेट करने के लिए जो इक्वेशन यूज में लेते हैं, उस इक्वेशन का डेरिवेशन स्टडी करेंगे। थैंक यू।